लगा दिया आपको, लगा दिया आपको, मैं तो जाएंगे। हाँ पाटो पाटो ले लो, पाटा की ना करे ना, पाटो तो प्लास्टिक कपड़े वन पाटो पचास है टेम्परेचर। टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो कैसे लीक करेगा? टेम्परेचर ज़्यादा होगा ना, तो दूध आपको 50 पे चल रहा है, आपके पास दूध है 40 लीटर, तो लकड़ी मत डालिएगा। नहीं अपन दूध लीजिए, जैसे टेम्परेचर 50 है। हाँ तो दोनों वाल को खोल दीजिएगा, दोनों में पानी भर दीजिएगा। हाँ किस यहाँ पे सुनाई दे, टाइट दिया खोल टाइट इससे ऊपर ले जाएंगे वो आप। ये तो थोड़ा ठंडा होता है तो थोड़ा टाइट भी होता है ना। ये फ्रेश मावा है बिल्कुल, वाइट वाइट कर चुका है। नहीं काम लेके बर्फी बढ़ाएगी आप मावा नजर पकड़ के देखिए। हाँ निकालिए। देख लीजिए अरे कर दीजिए बंद कर देते हैं। साफ कीजिए उसको। हल्का से साफ कीजिए ये प्लास्टिक को जाओ। प्लास्टिक से क्या होता है, एक बार ऐसे मारिएगा पूरा साफ हो जाएगा। अगली बार में पूरा मावा साफ हो जाएगा। पचास पे है। बस